अमृत वधवा। कैरी, नॉर्थ कैरोलिना, अमेरिका निवासी अमृत वधवा का जन्म दिल्ली में हुआ। वहीं शिक्षा ग्रहण की। सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं। अमृत जी जीवन को एक खोज समझते हैं और दूसरे लोगों की तरह स्वयं को ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। जीवन के उद्देश्य को पाने का निरंतर प्रयास जारी है। विभोम स्वर पत्रिका के अतिरिक्त कई पत्रिकाओं में रचनाएं प्रकाशित हो चुकी हैं। ब्लॉग भी लिखते हैं। हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में लेखन जारी है। अमृत जी की अंग्रेजी में लिखी कहानियां काफी सराही गई हैं। लेखन के अतिरिक्त फोटोग्राफी का शौक है। मां धरती से क्यों छल करे। उजले बर्फ से लिपटे क्षितिज से बातें करते पर्वत, ऊंचे ऊंचे हरे भरे गगनचुंबी आकाश को छूते वृक्ष, पीली पीली सरसों के फूलों से सजे हुए खेत, बसंत ऋतु में वे प्यारे न्यारे से कोपल, शरद में नारंगी लाल पीले पत्तों का अलंकार, यही तो है ऊपर वाले का सबसे सुंदर उपहार। कहीं जंगल, कहीं खेत, कहीं समुद्र, कहीं रेत, कहीं ठहरे हुए तालाब, कहीं चंचल सी नदियां, कहीं झूमते हुए झरने, कहीं कोलाहल करता दरिया। ठंडी ठंडी ओस की सेज पर पंछी यहां चहकें, खुशबू भरे रंग बिरंगे फूल यहां पर महकें। सूरज की किरणें यहां रोज सजाती एक नया त्योहार, बिखरी हुई चांद की चांदनी एक महबूबा का प्यार, यही तो है ऊपर वाले का सबसे सुंदर उपहार। समुद्र की नीली हरी लहरों में बह जाए मेरा तन, खूबसूरत वादियों की ठंडी हवाएं मोह ले मेरा मन, घनस्याह अंबर में टिमटिमाते हुए जगमग जगमग तारे, छांव में जिनकी बैठकर बातें करते रात गुजरे। इस धरती के गोद में हल चलाकर हम पाते दाना पानी, सेहती बोझ हम सबका है फिर भी सबसे बड़ी दानी। इस भूमि पर बसता हम सबका हंसता हुआ संसार, यही तो है ऊपर वाले का सबसे सुंदर उपहार। मां से बढ़कर धरती है, इससे न करे कोई इनकार, लेकिन हे मानव क्यों न करे इसका तू सत्कार। उद्योगों के प्रदूषण ने पिघला दिया उस बर्फ को, पत्थर की बड़ी बड़ी इमारतों ने छीन लिया उन पेड़ों को, सरसों के फूलों पर पड़ गए कचरे के ढेर, प्लास्टिक से भरे समंदर को हो गया हमसे बैर। तीव्र ग्रीष्म और जाड़े में खो गए शरद और बसंत, मंदिर मस्जिद बनकर रह गए पत्थर के अब स्तंभ, नीला नीला दिखने वाला धुंधला हुआ आसमान, अपनी प्यारी मां को पीड़ा दे कैसा खुदगर्ज हुआ इंसान। पैसे और दौलत के खेल में मां का नहीं तो बच्चों की सोच, मां की नहीं तो बच्चों की सोच। ये इमारतें, ये मोटरें, ये पैसा काम न आएगा, धीरे धीरे कम होता जब पानी खत्म हो जाएगा। सूरज ज्वाला उगलेगा, हर मंजर ध्वंस हो जाएगा, न पूजा न जाप न तप न अमृत काम आएगा। अब थोड़ी सी तो बरकत कर ले तभी वंश बचा पाएगा। उन्नति के दौर में रख ले वातावरण का भी थोड़ा सा ख्याल, घर परिवार के साथ साथ कर ले सृष्टि से भी प्यार। इस नई सोच नई शैली से जीवन सफल हो पाएगा। इस धरती की कदर कर अपने वंश से दुआ पाएगा। अर्धविराम। दोस्तों के साथ मिलकर कह कहे लगाना, वो हंसना वो ठहाके लगाना, भूला हुआ हो जैसे एक फसाना, थिरकते हुए पैरों पर रातों की जवानी, कभी मस्ती कभी शोखियों की रवानी,
बन गई अब एक किताब की कहानी। हंसते खिलखिलाते सुंदर से चेहरे, चांदी सी छवि, रंग सुनहरे, पड़ गए उन पर नकाबों के पहरे। वो शादी के मंडप को सजाना, गीत गाना, हंसकर गले लगाना, लगता है अब एक रिवाज पुराना। बाजारों दुकानों से नए नए वस्त्र लाना, कभी गली में कभी रेस्टोरेंट में खाना खाना। कहां खो गए वे दिन कोई नहीं जानता। सिनेमा घर में चलते हुए चलचित्र देखते थे हम सब मिलकर मित्र। आजकल सब हो गए कहीं तितर बितर। गुरुद्वारे में सजी हुई संगत का साथ, सिर पर आशीर्वाद देता बड़ों का हाथ, बन गई वो मुश्किल सी मिलती सौगात। मेलों महफिलों का रंग कहीं खो गया, सांसों पर जैसे गहरा कोहरा सा छा गया। जीवन की राह पर जैसे अर्धविराम आ गया। इस अर्धविराम ने जीवन को नई राह दिखाई। जो पास है उसका मोल करो, ये बात सिखाई। बसंत ऋतु की ठंडी ठंडी हवा, गाते हुए पंछियों के गीत, बारिश का अमृत जैसा पानी, बन गई मेरी हर शाम सुहानी। खुले नीले आसमान में अंगड़ाई लेता बादल, खिलती हुई कलियों से जागती आशा, खिले हुए फूलों की सुंदर मुस्कान, अनमोल प्रकृति में बस गई मेरी जान। उगते सूरज का सुनहरा उजाला, बहते हुए झरने का गीत, बहते हुए झरने का संगीत, हरे भरे पेड़ों की मीठी छांव, घर में ही बन गया मेरा सुंदर गांव। क्या विदेश, क्या देश, क्या शहर, क्या नगर, इस गांव से संभव हर खुशी। इस गांव से बढ़कर अब कोई नहीं खुशी। अंतिम सच्चाई। ये जीवन एक सराय है, तू यहां एक यात्री है। यात्रा का अंत हो जाएगा, बस यही एक सच्चाई है। ऐ मौत, तू ही अंतिम सच्चाई है। तू धूल से आया है, धूल में मिल जाएगा। किस बात का घमंड करे, 2 गज जमीन ही पाएगा। इस आने जाने के खेल में जिंदगी एक छलावा है, चेहरा एक परछाई है। ऐ मौत, तू ही अंतिम सच्चाई है। तू सोने के महल बना ले, सोना मिट्टी हो जाएगा। हीरों की तराश काम न आएगी, एक चिंगारी से ध्वस्त हो जाएगा। ये धन एक माया है, ये दौलत सदा पराई है। ऐ मौत, तू ही अंतिम सच्चाई है। एक शून्य से शुरू हुआ, एक शून्य में खत्म हो जाएगा। दशमलव के पहले शून्य गिन ले, पर सांसें न गिन पाएगा। जीवन के इस समीकरण में तेरी हार निश्चित है, बस यही एक कठिनाई है। ऐ मौत, तू ही अंतिम सच्चाई है। तू दोस्त बना ले, रिश्ते बना ले, कोई साथ ना आएगा। अकेला ही तू आया है, अकेला ही चला जाएगा। दुनिया की इस भीड़ में हर दोस्त छूट जाएगा, हर रिश्ता टूट जाएगा। तेरे साथ सिर्फ तेरी तन्हाई है। ऐ मौत, तू ही अंतिम सच्चाई है। हवन कर ले, अमृत चख ले, ये चक्र न रोक पाएगा। जो संसार में आया है वापस तो जाएगा। बस यही सृष्टि की ऊंचाई है। ऐ मौत, तू ही अंतिम सच्चाई है।
इस दुनिया के झूठ से उस दुनिया का सच मीठा हो, इस मोह माया को छोड़ने से वो मन कभी अशांत न हो। इन बंधनों के कट जाने से एक ऊंची लंबी उड़ान हो। इस आत्मा की मुक्ति से शायद प्रभु का मिलाप हो। ये मेरे विश्वास की गहराई है। बस ये भी एक सच्चाई है। ऐ मौत, तू ही अंतिम सच्चाई है। गंगा और जीवन। गंगोत्री में आंखें खोली, महासागर में जा सो गई। चलती गंगा कहती है एक कहानी, ये जीवन बस बहता हुआ पानी। शिव के पावन चरणों से निकली शुद्ध पवित्र अबोध शिशु सी, पर्वतों को चीर मार्ग बनाती, भोली मुस्कान से अमृत पिलाती, तेज गति से आगे बढ़ती, बोले मीठी वाणी। चलती गंगा कहती है एक कहानी, ये जीवन बस बहता हुआ पानी। अलकनंदा मंदा को साथ मिलाती, अपार सुंदर देवी के वरदान सी, सुखी फसलों की भूख मिटाती, थके प्यासों की प्यास बुझाती, इठलाती बढ़ती जैसे हो एक रानी। चलती गंगा कहती है एक कहानी, ये जीवन बस बहता हुआ पानी। बस्ती गांव नगरों से गुजरती, हरे भरे जंगल से निकलती, कांटों कंकड़ों को ये सहती, झरने फूलों से ये मिलती, इसके साथ हर शाम सुहानी। चलती गंगा कहती है एक कहानी, ये जीवन बस बहता हुआ पानी। आंचल में सबके दर्द ये लेती, अंत तक सबको खुशियां देती, दो किनारे इसके सुख और दुख, फिर भी रुके न इसका रुख, है ये मानव जात की कल्याणी। चलती गंगा कहती है एक कहानी, ये जीवन बस बहता हुआ पानी। गंगा हमें सीख सिखाती, रुकना नहीं हमें बताती, कभी पतझड़ कभी ऋतु बहार, इसमें ही प्रकृति का सार, धूप छांव है आनी जानी। चलती गंगा कहती है एक कहानी, ये जीवन बस बहता हुआ पानी। अमृत से भरी गंगा को मेरा शत शत सत्कार, जीवन रूपी गंगा को मेरा प्यार भरा नमस्कार। क्या मैं सच में जीत गया? मेरे देश के बाशिंदों, दुश्मन घुटने टेक चुका है, आज खुशी का मौका है, पर एक सवाल कर रहा हूं, क्या मैं सच में जीत गया हूं? वो ब्लैकआउट की रातों में सायरन की आवाज दिल को चीर देती थी, कहीं रोशनी की किरण न दिख जाए, मां आखिरी दीपक भी बंद कर देती थी। उन रातों की यादों से मैं हर क्षण सहम गया हूं। क्या मैं सच में जीत गया हूं? सुबह से मां की आंख दरवाजे पर लग जाती थी, कोई एक खबर तो आए, बस यही प्रार्थना करती थी। उसकी बेबस आंखें याद कर जीवन से बेबस हो गया हूं। क्या मैं सच में जीत गया हूं? उड़ते पंछी की आवाज से डर खाइयों में छिप जाता था, कहीं कोई बम न गिर जाए, यही सोच कांप जाता था। अपनी आवाज मध्यम करते करते खुलकर हंसना भूल गया हूं। क्या मैं सच में जीत गया हूं? सीमा से जो दोस्त न लौटे, कोई भी उनको ढूंढ न पाए, क्या अब भी उनकी सांस है चलती, कोई तो उनकी खबर बताए। उनकी तलाश करते करते खुद के रास्ते भूल गया हूं। क्या मैं सच में जीत गया हूं?
जो लौटे वो भी हंस न पाए, कोई हाथ कोई पैर गंवा कर आए। मेरे जीवन की रक्षा करते करते अपने जीवन भर के दुख साथ ले आए। उनके दुख को सोच सोच अपने सब सुख भूल गया हूं। क्या मैं सच में जीत गया हूं? वो मां की चित्कार, वो बहन के आंसू, वो बुझे हुए दिल, वो बंद होती सांसें, वो जले हुए चेहरे, वो जलते हुए घर, वो शमशान सा बना मेरा शहर। उस मंजर को भूलते भूलते मैं खुद को भूल गया हूं। क्या मैं सच में जीत गया हूं? मेरे देश के बाशिंदों, क्या मैं सच में जीत गया हूं? होली। उस बसंत बहार ऋतु के मजे में, पहले प्यार की पहली होली के नशे में, खुली आंखों से देखे ख्वाब सच करने का दिन था। दिल की पतंग को उसकी प्रीत डोर में बांध, बरसों से सीने में दबी बात कहने का दिन था। सुबह सवेरे आंख खुलते ही ढेर सारा रंग ले, दिल के हर कोने में हजारों अरमान बसाए। हर सांस हर धड़कन में उसका नाम सजाए। उसको रंग लगाने, होली की सौगात पाने, बेकरार सा बेसब्री से घर से निकल गया। रूठे हुए संगी साथियों के गिले शिकवे मिटाकर, बहन को टीका, भाई को गले लगाकर, माँ से अपने दोस्तों से मिलने का बहाना बनाकर, पर दोस्तों से नजर बचा, पर दोस्तों से नजर बचा दुनिया से छुपते छिपाते। आंधी सा भागता उसके दरवाजे पर पहुंच गया। छोटे बड़े भाई बहन माता पिता सबसे बतियाती, तेज हवा के झोंके में बालों को दुपट्टे से संभालती, कुछ अपनी ही धुन में धीरे धीरे से गुनगुनाती, मधुर संगीत के लय पर जवानी से थिरकती। गंगोत्री से निकली चंचल झरने की रवानी, अप्सरासी मनमोहिनी सूरत में वो एक प्रेम कहानी। सोचा था हजारों रंगों से उसको पूरा रंग दूंगा, पानी से भरी हुई पिचकारी से चोली को भिगो दूंगा। उड़ती हुई सफेद चुनरी में सूफी रंग भर दूंगा, गुलाल से उसके गालों को गुलाबी कर दूंगा। लेकिन नजर मिलते ही बस मैं देखता रह गया। उससे कहने की सारी बातें, सारी कविताएं भूल गया। बस एक बुत बना, उसको निहारता ही रह गया। एक उम्मीद से गुलाल को दोनों हाथों में लिया, उसके गुलाबी गालों के आगे वो मामूली सा लगा। आसमान जैसे नीले रंग को हथेलियों में भरा, उसकी गहरी नीली आंखों के आगे धुंधला सा लगा। लाल रंग की रंगत उसके होठों के आगे फीकी पड़ गई। लहरों जैसी चाल देख मेरी नजर बस वहीं टिकी रह गई। बस उस पल उसने दोनों हाथों से गुलाल मुझ पर फेंका। बस उस पल उसने धीमे से मुस्कुराकर मुझे देखा। गुलाल से नहीं, बस उस नजर से प्यार के रंग ले आया। ब्रिज की होली न सही, एक राधा का कृष्ण बन आया। होली के इंद्रधनुषी रंगों से जीवन के पक्के रंग ले आया। एक होली का वादा था, जन्म जन्म की होली का वादा ले आया। बस उस होली अमृत की मंजिल पर उसका नाम लिख आया।